क्या होगा अगर यहाँ पे पानी के बदले फ्रिज में डीजल, पेट्रोल और यहाँ पे सरसों का तेल दे दिया जाए तो यहाँ पे जमेगा या नहीं जमेगा। और यहाँ पे इस 3 चीज आइटम को मैं ऑलरेडी 24 घंटा पहले दे चुका हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है सरसों का तेल, देख सकते हैं यहाँ पे ये पूरी तरह से यहाँ पे ये बर्फ बन चुका। अब यहाँ पे नेक्स्ट आइटम को देख लेते हैं। नेक्स्ट आइटम ये है, देख सकते हैं डीजल। ओ माय गॉड, देख सकते हैं यहाँ पे डीजल यहाँ पे भी जम चुका है और यहाँ पे ठोस नहीं हुआ है। अब यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे ऑयल को देख लेते हैं, इंजन ऑयल को। और इंजन ऑयल भी देख सकते हैं यहाँ पे जिस तरह से गोल रहता है, यानी कि जिस तरह से मद रहता है उस तरह से यहाँ पे ये हो चुका